Hey you guys, welcome to Story with Rusty. Today on the podcast we have Paritosh Anand. Paritosh ko hum jante hain for his vlogs, we know him for his podcast with his brother Raghav. And this conversation is going to be all about the mindset of a creator. Paritosh ke saath mera jo conversation hai, it's very insightful in the sense ki Paritosh ki jo entrepreneurial journey rahi hai, Paritosh ki jo vlogging journey rahi hai, uski jo travel stories rahi hai, wo mere ko actually bahut hi interesting aur bahut hi insightful lagi. And hamara jo ek ghante ka conversation hai, it's all about building a mindset jo tumko motivate kare towards, you know, working towards what you want. And Paritosh is a young YouTuber, abhi recently usne mere saath saath hi 100 ke cross kare hai. His vlogs are really entertaining and the side mein jo cheeze wo kar raha hai na, for example his motivational stuff. And Paritosh is a public speaker, he's a proper public speaker, he has been on TEDx, he has given Josh talks, and his videos are really insightful, his motivational stuff is actually one of my favorite stuff. So usko dekhne mein tumko bahut maza aayega and allot me a lot of your time. Ye video tumko pura end tak dekhna hai. Agar abhi nahi dekh sakte ho to isko watch later mein dalo, fir dekho, aur make sure you subscribe to the channel if you enjoy the conversation. Niche description mein timestamps hai to tum aage piche skip kar sakte ho. And I'll not take a lot of your time, we will just get right on with the conversation. All right, let's begin. Okay, nice, you want to tell me the kahani of Lusty Khatam again, please. बहुत बहुत मजेदार कहानी. भाई, देखो भाई, ऐसा देखो भाई, देखो ऐसा सीन है कि हम जो है, हम जहाँ भी जाते हैं ना, हम एलिमेंट रहते हैं हर जगह के, ठीक है. तो एलिमेंट एक होता है कि ये एलिमेंट तो एकदम स्टैंड आउट करेगा, एकदम कुछ भी कुछ करके हरकतें हमारी हमेशा स्टैंड आउट करनी होती है. तो देयर वाज दिस वन वीडियो कॉल दैट आई वाज डूइंग, अ बर्थडे वीडियो कॉल. अभी क्योंकि पैंडेमिक की वजह से वी वरंट एबल टू सेलिब्रेट इन पर्सन, तो ये वो पूरा एक वर्चुअल बर्थडे सेलिब्रेशन रूम बन रखा था. तो उसमें मस्त एकदम मैंने कहा कि हाँ भैया मैं आ रहा हूँ. भैया फूड इज प्रायोरिटी, ठीक है भाई, बर्थडेज वगैरह तो होते रहते, बट फूड इज प्रायोरिटी. तो मैं बैठ रहा हूँ मस्त एकदम पंजाबी अपना बैठ रहा हूँ मैं लस्सी के साथ. मैं कहा भैया तुम्हारा बर्थडे बुर्थडे आते रहेगा, मेरी लस्सी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है. तो मेरा हो रहा है भाई, लस्सी खत्म करते उस पॉइंट तक आ गई जब वो वाला आता ना, जब लास्ट में टेट्रा पैक वाला आता. एंड आई एम नॉट लीविंग दैट टेट्रा पैक, ठीक है. आई एम नॉट रेडी टू लीव दैट टेट्रा पैक. मैं जब तक आखिरी बूंद नहीं पीऊंगा इस लस्सी की तब तक मैं छोड़ूंगा नहीं. तो तब से मेरा उधर उस पर्टिकुलर वीडियो कॉल पे नाम मेरा हो गया था कि हाँ भैया ये लस्सी खत्म. मैंने कहा कि रुको मैं आ रहा हूँ 5 मिनट में वापस. आई चेंज माई यूजर नेम एंड आई केम बैक एज लस्सी खत्म. एंड अभी इधर ये तो सिर्फ कंटेक्स्ट हुआ. आई हैव लेजिट ड्रॉप्ड ऑन इंपॉर्टेंट वीडियो कॉल्स, बिग एज इंपॉर्टेंट वीडियो कॉल्स with this username without having to realize ki ha bhaiya oye tera naam alag hai change kar le lassi ka pehla but nahi dude like kafi good and fun note to start this conversation on. So welcome to stories with us. Okay, so ladies and gentlemen, my name is Paritosh Anand. I'm 21 years old. I am an entrepreneur. 21? I'm a public speaker. You're 21? Fuck, okay, you're too, yes, young, bro. अरे यार ऐसे मत बोलो भाई. अच्छा नहीं, सॉरी इसमें कट गया. कंटिन्यू. ओके, सो यस आई एम 21. दैट इज समथिंग दैट आई ऑलवेज मिलता है वो, ये क्योंकि ये अपनी ये जो झाड़ उग रखी है ना यहाँ पे, लोगों को विश्वास नहीं होता ऐसे बड़ा मिले. ओके, ये नहीं भाई, ये कट जाए तो मैं 15 साल का हूँ मस्त एकदम, ठीक है, उसका कुछ नहीं है. तो ये भाई, आई एम 21, आई एम एन एंटरप्रेन्योर, आई एम अ पब्लिक स्पीकर एंड अ कंटेंट क्रिएटर एज वेल. आई रन 2 ऑनलाइन बिजनेसेस बाय द नेम ऑफ वी स्माइल मीडिया एंड रिमो द डिफेंस. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट आई co-host a podcast as well, which goes by the name of Two Peas in a Pod. And yes, man, that's about it. You know, this is something that I really love to do, putting myself out there, putting my story out there for people to see and people to take value out of. And for people to, you know, make moves out of as well, because, you know, this is something that I've really preached all my life. Kyunki mera pura, like, once we get into the conversation of this podcast as well, you'll get to know ki haan bhaiya, ki pura life mein sirf aur sirf ek hi cheez raha hai, that is, you know, legit made me who I am today. And, you know, I don't believe that I am someone today, but, you know, being in the process of being who I really want to be. So, you know, that is something that I really, really believe in, that jitna bhi ye process raha hai, I am trying to put out that process, that story, so that people can take value out of that story. Then, you know, people can, you know, make moves by seeing ki haan bhai, agar ye ek ke saal ka londa kar sakta hai, toh apne log toh kya hai. No, I've seen your TEDx and your Josh talk, kafi badhiya, hey, kafi nice. Thank you. So, I mean, I know a bit of that story, but I'm very intrigued with the fact कि यू कॉल्ड योर सेल्फ अ कॉन्टेंट क्रिएटर नॉट अ यूट्यूबर. आई मीन यू हैव 100,000 सब्सक्राइबर्स, देखिए मैंने वो प्ले वाला चैनल हो. एंड यू फोकस मोर ऑन द बिजनेस एंड द एंटरप्रेन्योर साइड ऑफ थिंग्स एंड नॉट द कॉन्टेंट क्रिएटर साइड ऑफ थिंग्स. वाई इज दैट? लाइक अगर यूट्यूब पे ये पॉडकास्ट जा रहा है, यूट्यूब पर जनता देख रही है और पारितोष आनंद का चैनल टैग्ड है, तो देयर परसेप्शन वुड बी कि हाँ ये बंदा पहले यूट्यूबर है फिर बाकी कुछ यूट्यूबर है. ट्रू. बट इन योर माइंड यू आर एन एंटरप्रेन्योर फर्स्ट एंड देन अ यूट्यूबर सेकंड. ट्रू. व्हिच आई रेजोनेट विद बिकॉज़ आई वांट टू क्रिएट एन इमेज फॉर माय सेल्फ व्हिच इज अ सिमिलर थिंग. True, man, true. Talk to me about that. See, bhai, I'll be quite honest with you. Haan. The content, the creation part of it was where it started for me.
ठीक है, जितना भी ये मैंने वीडियो क्रिएशन वगैरह शुरू करा, दैट वॉज वेर इट स्टार्टेड फॉर मी, बट मी प्रोवाइडिंग माई सर्विसेज एज अ क्रिएटर टू अदर प्लेटफॉर्म्स, टू अदर ब्रांड्स, टू अदर कंपनीज वॉज समथिंग दैट रियली फक्ड विद मी मोर. कैन आई कर्स इन दिस पॉडकास्ट? या या, कोई दिक्कत नहीं है. रेजोनेटिंग विद द फैक्ट दैट यू नो आई एम नॉट ओनली प्रोवाइडिंग टू द ऑडियंस दैट आई एम डेवलपिंग बट ऑल्सो टू द पीपल हु वॉन्ट टू डेवलप देयर ऑडियंसेस. सो दैट वॉज वेयर द बिजनेस एस्पेक्ट ऑफ दिस इंटायर क्रिएशन पार्ट स्टार्टेड फॉर मी. No, I was like, कि हाँ भैया अगर चीज़ कोई खुद के लिए कर सकते हैं तो why not make sure that you're providing this service to other as well and you're making sure that you're filling up your own pockets as well. See, bhai, quite honestly, I am not someone who comes from a background which is very stable. Okay, I'm not someone who comes from a background which is like, कि भैया तू कुछ भी कर, you have something to fall back to. I don't have that option. Okay, anyway, one way or the other, for me, I've been born and brought up in such a way that I see this as the only way out, that ki bhai tere ko kuch to karna padega zindagi mein. Theek hai, you have nothing to fall back to, nothing that you can go back to and say ki yaar chal theek hai ye nahi chala ye to chalega hi chalega, ye to hai ye mere paas. So for me money was something that I always had to have my primary focus on, even though it's not something that I entirely base my creation part of it for, but it is something that is a huge factor in my life. तो यू नो शुरू से ये था यार, शुरू से एक अंदर से एक कीड़ा रहता था कि जो भी मैं कुछ कर रहा हूँ हाउ कैन आई मोनेटाइज इट. जो भी कुछ है, लाइक इवन इफ इट इज क्रिएशन, हाउ कैन आई मोनेटाइज इट. इफ आई एम डूइंग इट फॉर माई सेल्फ, कैन आई नॉट डू इट फॉर पीपल हु आर सीकिंग दिस सर्विसेज? कैन आई नॉट डू इट फॉर ब्रांड्स हु वॉन्ट टू पुट देयर इमेज आउट ऑन द सोशल मीडिया? तो ये चीज़ शुरू से रहा, एंड दैट इज प्रॉब्ली वाई आई रियली वॉन्ट टू पुट माई सेल्फ आउट एज अ कॉन्टेंट क्रिएटर मोर रादर देन जस्ट बींग अ यूट्यूबर. बिकॉज एक यूट्यूबर किसी A YouTuber would restrict his image to creating content for his own audience. Yeah. But I want to create an image that I am not only, you know, putting content out for myself, but for the people who want these services to be available for themselves as well. Okay. So yeah, like this is the benefit, image that I really want to put out. For the benefit of the audience, let me simplify it. Basically, yes, Paritosh does really good vlogs. He's a really good storyteller and I like his stories. मेरे को उसके ब्लॉग भी बहुत पसंद है. बाली वाली उसकी स्टोरीज काफ़ी इंटरेस्टिंग है. तो पारितोष ने सोचा कि यार मैं ब्लॉग तो बना ही रहा हूँ, मेरे ब्लॉग चल ही रहे हैं, मैं ढूंढता हूँ ब्रांड्स और कंपनीज जिनको अपने ब्लॉग चाहिए अपने लिए कंटेंट बनाना है, एंड उनको पकड़ के फिर मैं उनसे पैसे लेता हूँ और उनके लिए अच्छा कंटेंट बनाता हूँ. इट इज़ अ वेरी स्मार्ट थिंग टू डू बिकॉज दिस इज समथिंग दैट आई हैव बीन डूइंग फॉर द पास्ट 3 years फॉर स्टार्टअप्स. क्या बात. आई कंसल्ट स्टार्टअप्स ऑन देयर कंटेंट एंड मार्केटिंग. I don't make content for them specifically, but consulting with them keeps me on the edge. So this is something I can resonate with, which is why I wanted to talk about this. So talk to me about this, ki basically brand kaise dhoondte, because I know a lot of kids. I mean, once you reach at a particular stage in your YouTube ka space, you get a lot of young kids who want to learn more, who want to, you know, true go man. Out there and experience the world and earn money. Unka mere sawal ye hota hai ki bhai hum freelancing kaise kare, hum brands kaise dhoondte, hum apne content ko kaise improve kare. How did you do? Very true. Don't talk to me in a very philosophical sense ki tumhe bahar jana. Arre nahi nahi bhai. Very specifically. How did you find brands? Bhai free mein kaam kiya maine. Bahut zyada for almost a year or probably even more. Maine free mein kaam kiya pure bahut sare brands ke liye. Theek hai. Us samay aim sirf ye tha ki I really want to build a portfolio that I can send out to people who can pay me for it. Exactly. Theek hai. Abhi मैं जितना काम एकदम जितनी घिसवा के अपने काम कर सकूं उन ब्रांड्स के लिए हु वांट देयर कंटेंट टू बी पुट आउट. मेरा ये था कि हाँ भी इनके लिए काम कर लो अभी फ्री के लिए, कोई बात नहीं आ रहा पैसा, कोई बात नहीं. मुझे पता है कि अभी अगर मैं फ्री में काम करूं मुझे बाद में उतना पैसा मिल जाएगा जो कॉम्पनसेट कर जाएगा. सो दिस वॉज माई एम, यू नो दिस इज समथिंग दैट आई टेल टू ऑलमोस्ट एवरीवन हु आस्क्स मी एज वेल कि भैया हाउ डू आई स्टार्ट आउट. डूड स्टार्ट फॉर फ्री, नॉट ओनली जस्ट टू बिल्ड योर पोर्टफोलियो बट टू लर्न what the consumer wants out of you as well. Oh, interesting. ठीक है, consumer भाई, हाँ, see, consumer trend समझना बहुत important है यार. ठीक है, we can just go on to keep, you can either think like a consumer or a producer. ठीक है, seeing the creators that we are, like, see, talking about our context, हम लोग producers हैं. But to be good producers, we need to think with the mindset of a consumer. How is our content being consumed by the audience who's viewing it, so who is listening to it or whatever form of content that we're putting out, kaise audience us cheez ko consume kar rahi hai, that is something that we really need to focus on. Because we could go on and produce endless kind of videos, podcasts or whatever we want to do, but
जब तक पीपल वोंट रेजोनेट विद इट, वी वोंट गेट दैट कॉन्टेंट टू बी पुश्ड आउट टू द मासेस, टू द ग्रेटर ऑडियंसेस. तो ये हमेशा से मेरा एम रहा है कि यार लाइक आई ऑलवेज नीड टू मेक श्योर दैट आई एम थिंकिंग लाइक अ कंज्यूमर मोर देन अ प्रोड्यूसर. ठीक है, कि वॉट एग्जैक्टली इज दैट ऑडियंस वॉन्टिंग फ्रॉम द कॉन्टेंट दैट एम पुटिंग आउट. ये हमेशा एक मेरे बैक ऑफ द माइंड रहा है कि हाँ भैया ठीक है. सो कमिंग बैक टू व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट इज वेल, when you know initially in the stages when I started working for all of these brands for free, the one thing that I really gained, you know, apart from the portfolio experience and all, was ki I was able to understand the consumer trends. Agar if I'm like, say, let's just take a very hypothetical example to make it more clear. Jaise I am making content for a travel based company, theek hai, now with the amount of time that I spent with that company, with the amount of experience that I gain while working with them, I am able to get to know ki ha bhaiya ye wala content inka chal raha hai, this is getting them the leads and the sales, and this is not. So the next time when I go and pitch myself and my services to a company that can pay me, I can go and tell them ki ha bhaiya dekho, I know what works and what doesn't. Theek hai, apart from just the content that I'll be giving you, I know what is going to get you the sales, because at the end of the day, even you doing it for the money, see, exactly. If you're investing something, अगर कोई मुझे किसी चीज के लिए पैसा दे रहा है तो वो किस चीज के लिए दे रहा है, जिससे उसको उसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट मिले. Exactly. If they're paying you a lakh rupees to make a vlog, they would want to come to 15-20 लोग हमारे पैकेज खरीद के जाए ही जाए. वही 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 भाई. तो ये हमेशा वो रहता है कि अपार्ट फ्रॉम जस्ट गिविंग देम द कॉन्टेंट दैट यूर गिविंग, यूर प्रोवाइडिंग देम विद एक्स्ट्रा एडेड वैल्यू ओवर इट एज वेल. अंडर प्रोमिस एंड ओवर डिलीवर, ये चीज. अंडर प्रोमिस, तो ये रहा हमेशा. Very, very, very smart way to put it. I agree with it, yaar. Free mein kaam maine bhi apne college days mein, like when I was doing my undergrad, I worked with an Indore-based food delivery bhi nahi, yaar. Sabzi deliver karte the logo ke ghar pe. They had a very high-tech stuff, yaar. App thi unki proper. And this is what? 2015 ke time pe. So I worked with them for over a year for no money. Uh-huh. And I handled all of their social media. And for a college ka kid, I think first year, second year. That's too much. And this is before Jio, by the way. This is before Jio. Instagram, Facebook, aana chahiye. Humko video creation aana chahiye. And it is for that duration that I learned ki, haan yaar, social media mein bhi kuch ho sakta hai. And that is how I got my insight into the world of social media and marketing. But okay, free mein kaam karne se na, sunke log thoda dar jayenge. Ki yaar, hum kaam karte rahe, humko logon ne exploit kar diya. Uske baad humko baad mein kaam nahi mila. तो उस डर को कैसे भगाया जाए? Like, okay, very, very serious. I mean, हमने शुरुआत में बहुत funny सी story सुनाई थी, फिर हम थोड़ा serious हो गए. Don't worry, we'll get back to the fun stories from his vlogging days as well. And but no, talk to me about this. Okay, इस डर को कैसे भगाएं? Yes, कि लोग exploit कर लेंगे, because करते हैं लोग exploit, यार. There are a lot of brands that get interns for free and then they don't teach them anything. भाई let alone working for free, you're exploited when you're paid as well, भाई. हाँ, of course, even more so than I think. Absolutely, क्योंकि तब तो उनको एक liability मिल जाती है ना अपने दिमाग में कि भाई मैं इनको पैसा दे रहा हूँ, ये तो काम करेंगे मेरे लिए. ठीक है, but you know, talking about this one thing, it's a very beautiful question though, यार. How do you let go of the fear of being exploited when you're working for free? Why? Quite honestly, see, you know, being in this field, you would always have this fear of being exploited. And, you know, it's regardless of the fact that you're working for free or not. Because, see, if you're working for free, you don't have anything that you could lose abhi. Ah, okay. Theek hai? You don't have anything that you could lose. Abhi ye wala factor nahi hai ki yaar, main isko apne budget se zyada provide kar raha hu. या मैं इसको अपनी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा प्रोवाइड कर रहा हूँ, या फिर आई एम डूइंग मोर देन आई प्रॉब्ली शुड फॉर हिम. अभी वो वाला फैक्टर तो है नहीं, बिकॉज करंटली यू आर जस्ट डूइंग व्हाट यू कैन फॉर योर ओन बेनिफिट. या ठीक है, अभी सी इन दिस स्टेज जो ये होता है ना, जो ये वर्किंग फॉर फ्री वाला स्टेज होता है, इस स्टेज में यू आर नॉट सपोज टू थिंक अबाउट व्हाट द ब्रांड इज गेटिंग आउट ऑफ द सर्विसेज दैट यू आर प्रोवाइडिंग. दैट इज समथिंग दैट आई रियली प्रीच, यू नो, ये हाँ, इस समय ये होना चाहिए कि भैया तुम्हें क्या मिल रहा है. बी सेल्फिश इज व्हाट यू मीन. वही तुम्हें क्या मिल रहा है इस चीज से? वट एक्सपीरियंसिस आर यू गेनिंग आउट ऑफ इट? वट लेसन, वट वैल्यूज आर यू गेनिंग आउट ऑफ वर्किंग फॉर फ्री? ठीक है, तो ये जो फियर है,
ये अगर शुरू की स्टेज में है तो ये आगे भी रहेगा, ठीक है. इवन टुडे डूड, आई हैव दिस फियर कि भैया मैं इतना पैसा अगर मुझे ब्रांड दे रहा है तो यार ये मेरे से इतना ज़्यादा काम कैसे करवा सकता है यार, एंड हाउ एग्जैक्टली डू आई पुट. हाँ यही होता है भाई कि अब मैं कैसे बोलूँ इसको कि यार देख भाई तू मेरे से ज़्यादा काम करवा रहा है, अब इसके मैं ज़्यादा पैसे लूँगा. हाँ ठीक है, अब इसके मैं ज़्यादा पैसे लूँगा. बट ये होता है भाई कोई तो दिस फियर इट ऑलवेज स्टेज एंड आई वुड रादर से दैट यू डोंट डील विद इट, यू लेट इट स्टे बिकॉज इट ऑल्सो हेल्प्स यू रियलाइज द वैल्यू ऑफ योर वर्क. ठीक है, हाँ ठीक है. अगर भाई देखो अगर डर ही नहीं होगा वो बोले जाएगा कि तुम ये काम करो ये काम करो ये काम करो इतने पैसे में, तुम्हें अपने काम की वैल्यू क्या पता चलेगी. ठीक है, तो दिस फियर नीड्स टू बी देयर लिटिल कि हाँ जिससे तुम्हें पता चले अंदर से कि एटलीस्ट कि हाँ भाई यू आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड. बट ऑब्वियसली यार कैन नॉट लेट दैट फियर गेट ओवर द हेड बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे यू नीड टू नो कि हाँ भैया ये काम मैं कर रहा हूँ तो सिर्फ अपने लिए. बल्कि मैं तो कह रहा हूँ 4-5 बार एक्सप्लॉइट हो जाओ तब तुम्हें समझ आ जाएगा ऐसा ये करना है ये नहीं करना. तो उसके बाद जब 5वीं 6वीं बार जब तुम किसी जेन्युइन ब्रांड पर जाओगे उनके सामने बताओगे कि मैंने ये कर रखा है मुझे ये आता है तो उनका अप्रोच तुम्हारे लिए बहुत अलग से रहेगा. बट ओके, इनफ अबाउट फ्रीलांसिंग, इनफ अबाउट बिकमिंग एंटरप्रेन्योर्स. 21 साल की उम्र किसी को एंटरप्रेन्योर मतलब बनना चाहिए, बनो. बट 21 साल की उम्र यार फन करने के लिए होती है. बट फ्रॉम योर कॉन्टेक्स्ट आई वुड अज्यूम कि तुमने अपने जितने व्लॉगिंग करा है लाइक आई लव योर एडिटिंग. आई रिमेंबर वॉचिंग योर वीडियोज अबाउट आई डोंट रिमेंबर काफी टाइम पहले एंड वॉट अट्रैक्टेड मी वॉज द नेम ऑफ द चैनल. आई एम पारितोष आनंद. हाँ टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे बहुत क्लिशे लगा. मुझे कैरी करनी है. बट देन आई रियलाइज दैट इफ आई पुट दिस नेम आउट तो माई चैनल वुड बिकम ऑल अबाउट व्लॉग्स. Won't be able to do anything else on the channel. Of course. Won't be able. Agar if down the line, if I really have to rebrand the entire thing and change the kind of content that I'm putting out, तो मैं वो चीज़ नहीं कर पाऊँगा. तो ये चीज़ मेरे को हुई थी 20-30 हज़ार सब्सक्राइबर्स में ये वाला स्टेज आया था मेरे कि भाई नाम चेंज करना है, नाम चेंज करना है, राघव नाम चेंज करना है, राघव नाम चेंज कर रहे हैं, वो और उक सारा वो बोल रहा भैया कर लो भैया कर लो भैया कर लो भैया कर लो आपको जो ये आएगी वो आएगी. सुन तू साले तू तो कभी सही चीज़ बताएगा नहीं मुझे भाई. No, but talk to me about your brother as well. Yeah, I see his content as well. And वो भी काफी मतलब तुम्हारे खानदानी है क्या कि तुम बढ़िया content बनाओगे दोनों भाई बढ़िया बातें करते हो. Some of his videos I really love. Bro. काफी funny लौंडा है वो video तो अच्छी बनाता है. अरे भाई भाई you know one thing about him he's naturally funny. Exactly. And वो and बहुत he, weird होता है वो. वो सही में भाई and वो, the other thing that he doesn't give a flying fuck dude. उसे अब उसको मतलब नहीं है भाई. He is legit calling out YouTubers. How old is he? He's 17 bro. By the way, we are talking about that Indian geek. He's an up and coming YouTuber. Yes. He makes really funny video. Videos. And he's Paritosh's younger brother. Yes. He's actually funny यार. वो डरता नहीं है. कुछ भी बोल देता है. कसम से भाई कसम से अरे भाई ये था जब ये पैंडेमिक वगैरह शुरू हुआ था ना. हाँ. तो ये हमारे हमारे छोटे सर जी ये स्टार्टेड कॉलिंग आउट आर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर. ठीक है फॉर अरे भाई ओ भाई ठीक है कि ये रात को 9 बजे ये 9 बजे ये 9 बजे वो. हाँ. 9 बजे वो. ओ भाई मेरी मम्मी कंटेंट देख के डर गई. मम्मा कह रही है अभी आ जाएंगे हमारे घर में अभी हमारे घर में आ जाएंगे अभी ये हो जाएगा तेरी वजह से हमारा ही हो जाएगा तेरी वजह से हमारा भी रिकवर है भाई. ये था भाई. तो भाई लाइक ही इज क्वाइट नेचुरली फनी एंड दैट इज समथिंग दैट वी रियली यूज इन द पॉडकास्ट एज वेल. ठीक है इसका जो ये फनी एलिमेंट है दैट रियली वर्क्स वंडर्स फॉर अस इन द पॉडकास्ट. क्योंकि ये हो जाता है कि मैं इधर उधर थोड़ा बांट लेता हूँ ज्ञान और वो बीच बीच में अपने फनी एलिमेंट्स डालता रहता है. सो ये जो वैल्यू प्लस एंटरटेनमेंट वाला है ये अपन लोगों का चलता रहता है. एंड यू नो व्हाट सी टेल मी समथिंग व्हेन डिड यू गेट टू नो कि अपन लोग भाई हैं दोनों. आई डोंट नो यार डिस्कवर्ड इट क्वाइट लेट आई डोंट नो. ओके इनफैक्ट मुझे शायद तभी पता चला है जब मैंने पॉडकास्ट सुनना शुरू किया है. जब मुझे पता चला कि अच्छा ये दोनों भाई हैं कुछ रिश्ता नाता है शक्ल थोड़ी बहुत मिलती थी वो पहले देखा था मैंने. आई हैव अ वेरी क्यूट स्टोरी अटैच्ड टू दिस. बहुत प्यारी थी बताऊं. ठीक है चलो ओके. पॉडकास्ट का हमारे का नाम स्टोरीज है. हमारे पॉडकास्ट का नाम स्टोरीज है. अच्छा तो कहानियां सुनाओ कोई दिक्कत नहीं है. अभी यू नो समय रहना. आई डू यू नो समय रहना राइट. ठीक है तो आई मी एंड समय वी वर शेयरिंग अ स्टेज ऑन वैलेंटाइंस डे. एक इवेंट था अपना निफ्टेम में. तो दैट इज वेयर वी मेट. ठीक है इट वॉज अ ब्यूटिफुल नाइट. ठीक है काफी प्यारा इवेंट. माई स्पीच वॉज अमेजिंग. हिज शो वॉज अमेजिंग. काफी प्यारा मजा आया. दैट वॉज वेन वी गॉट टू नो इच अदर. वी फॉलोड इच अदर एंड यू नो उधर से अपने लोग का शुरू हुआ.
Then down the line, when the entire pandemic had all started, jab usne apni streaming shuru kari, to he got in touch with Raghav separately, independently. ठीक है? He got in touch with Raghav separately, and Raghav started editing videos for him. जो उसकी streams वगैरह, जो stream highlights वगैरह होती है, तो वो Raghav edits all of his video, all of his stream highlights. तो ऐसे डाउन ये चलता रहा, 3 महीने तक ये चला है. ठीक है, राघव इज एडिटिंग वीडियोस फॉर हिम, और मेरी मतलब रेगुलर कभी बातें होती रहती है इधर ही, कभी कुछ भी. एक बार मैंने उससे पूछा कि भाई की वुड यू लाइक टू कम ऑन अ पॉडकास्ट, उसने कहा कि हाँ भाई क्यों नहीं. और उसके 2 दिन बाद राघव उसकी वीडियो सबमिट कर रहा था रात के 4:30 बजे. मैंने राघव को बोल दिया कि राघव एक फॉलो अप ले लो कि हम लोग पॉडकास्ट कब रिकॉर्ड कर रहे हैं. तो उसने कहा कि समय भाई की बिना भी रिकॉर्डिंग द पॉडकास्ट. उसने कहा कि रुक, ये क्या चल रहा है. So, क्या चल रहा है. तो फॉर 3 months that dude had no idea कि the guy that I'd met on Valentine's Day, his brother is editing videos for me. So भाई, this is how small this world is, boy. Exactly. अरे, a very funny thing happened with me अभी recently. I was speaking to a brand and उनकी मेरे से, उसके founder से मेरी बात हो रही थी. एंड उसने मेरे से ऐसे कैजुअली पूछ लिया कि तुम लंदन में रह रहे हो, अभी कहाँ हो. मैंने कहा मेरठ में रह रहा हूँ. मैं कहता अच्छा, देन ही गॉट वेरी कॉशियस कि मेरठ में हो, कहाँ रहते हो मेरठ में. मैंने कहा बड़ा वो हो रहा है, ये किसी को इन्वाइट कर रहा है, ऐसे कैसे बता दूँ मैं मेरठ में कहाँ रहता हूँ. मैं तो गिव हिम जनरल आइडिया. एंड देन इट टर्न्स आउट दैट दैट ब्रांड का फाउंडर इज अ सीनियर फ्रॉम माई स्कूल. ओह माय गॉड, वाओ. एंड वो वेरी इंटरेस्टिंग कहानियाँ भी, उनसे बात चल रही है, डील फाइनलाइज हुई नहीं है. जब होगी तब मैं तारीफ करूंगा उसकी ज्यादा. ओके, आई हैव टू फॉलोअप क्वेश्चंस यार. दो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं मेरे. मस्त. एक तो ये है कि मतलब ओके, लेट्स गेट द टेक्निकल वन पहले. हाउ डू यू गेट इनटू दिस वर्ल्ड ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, लाइक यू गो आउट एंड गिव आउट स्पीच. बिकॉज मेरे को करना है, मेरे को बड़ा मजा आता है स्टेज पे खड़े होकर बात करने में लोगों से. मैं इसीलिए कैमरे के सामने खड़े होकर बहुत बातें करता रहता हूँ. आई शुड डू इट इन स्कूल, आई शुड डू इन कॉलेज, बट देन वंस आई स्टार्टेड वर्किंग वो सब छूट गया पीछे. हाउ डू यू गेट इनटू दिस, टॉक टू मी अबाउट दैट. दूसरा फिर दूसरा बड़ा फनी सा क्वेश्चन, फन थोड़े फन से क्वेश्चन. कूल कूल कूल. तो भाई आई विल टेल यू हाउ आई गॉट इनटू दिस. मेरे था कि मतलब स्कूल में वो था, मैं स्कूल में बोलना पालना नहीं आता था मुझे. ठीक है, जैसे अभी तो लाइक आई एम क्वाइट कंफर्टेबल टॉकिंग, आई एम क्वाइट कंफर्टेबल एक्सप्रेसिंग व्हाट आई फील. स्कूल में नहीं था ये चीज़ कोई. मतलब स्कूल में आई यूज टू बी दैट किड हु यूज टू स्टडी इन द रिसेस. ठीक है, जब लोग एक दूसरे के वो रुमाल मार के गोटों पे मारते थे ना, मैं एक कोने में बैठ के पढ़ता था उसे. तो स्कूल में ऐसा कोई सीन नहीं था. बट यू नो एज एन व्हेन आई पास आउट ऑफ स्कूल, मेरे को ये था कि भाई आई रियली हैड दिस अर्ज ऑफ टेलिंग स्टोरीज मैन. ये था कि हाँ भैया कुछ भी कुछ करके बातें करनी है, अपनी कहानियाँ बतानी है स्टेज पे. एंड यू नो हैविंग गॉन थ्रू दैट एंटायर 2017 वाला फेस, लाइफ में आ गई थी कहानी है कि हाँ भैया अभी ये तो जाके मैं बता सकता हूँ भाई लोगों को. तो यू नो आई रियली यू नो स्टार्टेड गेटिंग इन टच विद पीपल. ये था कि हाँ भैया आई हैव समथिंग दैट आई कैन ऑफर टू योर ऑडियंस. ठीक है, अगर तुम लोग कुछ लाइक इफ यू पुटिंग अप एन इवेंट, आई हैव समथिंग दैट कैन ऑफर वैल्यू टू योर ऑडियंस, टू योर एंटायर इवेंट. तो होता था भाई शुरू में. तो आई यूज टू रीच आउट, no possible response. ठीक है, I got rejected by TEDx thrice. ठीक है, thrice. और वो भी ये भी नहीं कि मेरे को, ये भी नहीं हो रहा कि मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को बुलाओ, उनकी तरफ से इनविटेशन आ रहा है, मैं बता रहा हूँ कि ये रही मेरी स्टोरी. वो बोलते थे कि नहीं भाई, नहीं ना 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 तेरे को नहीं, तू बहुत, तू तेरे पीछे बहुत कॉन्ट्रोवर्सी है, तू जाए यहाँ से. तो ये तो भाई, तो ये लाइक मेरा ये था भाई कि हमेशा से यही जो एक एम रहता था कि देखो भाई, आई हैव समथिंग टू ऑफर टू यू एंड यू कुड टेक आउट वैल्यू फ्रॉम इट. सिंपल. तो यही रहा कि दिस इज यही. अब भाई यू तो, आई एम प्रिटी श्योर भाई, यू ट्रैवल्ड द वर्ल्ड डूड, यू वुड हैव स्टोरीज. हां कसम से भाई, प्रोबब्ली नॉट टेडएक्स फ्रेंडली, बट आई हैव स्टोरीज. सो वो मैं कभी चैनल पे सुना दिया जाएगा. यही है भाई, आई विल लाइक, एंड ट्रैवलिंग गिव्स अ लॉट ऑफ स्टोरीज भाई. आई एम श्योर यू वुड नो, यू वुड रेजोनेट टू इट. Traveling is a lot of story. I mean, even if you have a bad experience, still a good story. कसम से भाई, कसम से, कसम से. एंड दैट वाज समथिंग दैट आई रियली कैरीड विद माय सेल्फ. क्योंकि भाई देखो, मेरा तो ये है ना कि wherever पारितोष आनंद goes, fuck ups go. ठीक है, बहुत आराम से. ठीक है, बाली गया, बाली जाने से पहले 50,000 रुपए का फटका लगवाया फालतू टिकट पे. वहां पहुंचा, वहां पे मेरा ड्रोन और कैमरा गया. ऐसी भाई जनरल. ठीक है, कसौल से आ रहे वापस, एक्सीडेंट हो गया भाई. अब मस्त एकदम कुछ नहीं भाई. तो wherever पारितोष आनंद goes, fuck ups they go. तो मैंने कहा भाई जहाँ भी जा रहा हूँ, जहाँ से आते हुए कहानियाँ तो कुछ होती है बस. ओके, सो योर लव फॉर ट्रैवलिंग, आई मीन वी've सीन योर व्लॉग, वी've सीन योर कंटेंट. आई मीन अभी तो चलो ट्रैवल नहीं कर सकते उतना जितना कर सकते थे पहले. हाउ इम्पोर्टेंट फॉर यू इज ट्रैवलिंग, लाइक आई मीन जब भी थोड़ा शांत हो जाएगा, डू यू वांट टू कंटिन्यू इट इन द फ्यूचर, और डू यू वांट टू फोकस मोर ऑन योर बिजनेसेस? बिकॉज़ आई वांट टू टॉक अबाउट योर बिजनेसेस एज वेल, बट टॉक टू मी फर्स्ट अबाउट योर व्लॉग वाला जर्नी, टॉक टू मी अबाउट योर यूट्यूब वाला जर्नी एंड योर ट्रैवलिंग स्टोरीज की.
कैसे क्या कहाँ कब क्यों. तो यही था भाई, पता है मुझे ना शुरू में जब शुरू कर काफ़ी काफ़ी प्यारा सा, मुझे क्यूरियोसिटी बड़ी होती थी जब मैं लोगों के इंस्टाग्राम उसमें देखता था ना पोस्ट में कि ट्रैवलिंग विद दिस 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 ब्रांड टू दिस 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 प्लेस. मैंने कहा अरे भाई साहब ये भी होती है चीज़ें कि यू कैन गेट टू ट्रैवल फॉर फ्री, ऐसा भी होता है कुछ. तो यू नो दिस वाज समथिंग दैट रियली फैसिनेटेड मी. और उस समय दैट वाज द टाइम व्हेन आई वाज स्टार्टिंग टू वर्क फॉर फ्री. ठीक है, उस समय हो रहा था कि हाँ भैया आई वॉज वर्किंग फॉर रिमोट प्लेसेस. रिमोट मतलब कि जो ये लोकल प्लेसेस होते, लोकल ब्रांड्स, लोकल प्लेसेस, उनके लिए काम कर रहा था. आई वॉज लाइक कि हाँ भैया अगर इनके लिए कर सकते हो, ये ट्रैवल कंपनीज के लिए भी तो कर सकता हूँ. Even they're looking out for content, even they're looking out for, you know, people who can push the kind of image that they have on the social media. तो ये था भाई, उसी समय शुरू करा मैंने, कहा I started reaching out to all of these travel companies, और तब से मेरा ये travel शुरू हुआ. तो उससे पहले तक मेरा भी ये था कि जैसे राघव का भी content है घर में बैठ के कैमरा सेट करके आगे मस्त एकदम कहानियाँ बताने का, मेरा भी वही था. But that, you know, that one trip that I had back in 2018, उधर से सब कुछ change हुआ भाई, सब कुछ change हुआ. I like, I resonated with traveling so much. This was in Tirthanwali, July of 2018. Okay. Himachal Pradesh, Tirthanwali, July 2018. Wonderful trip, bhai. Spent 10 days away from home. Ek din ke liye bhi homesickness nahi hui, even though mujhe ghar mein call karke mamma ko bolna padta tha ki mamma yaad aa rahi hai, par bilkul yaad nahi aa rahi thi mere ko. Theek hai. Rahi ho raha tha ki bhai kuch bhi karke bas ye trip extend ho jaye bhai, kuch bhi kuch karke, par phone mein mamma, mamma rajma chawal ki yaad aa rahi hai, mamma iske chicken ki yaad aa rahi hai, kuch yaad aa rahi thi. Theek hai, wahan pe meri khatir ekdam top level ki khatirdari hoti thi. Mujhe jab chahe mujhe coffee mil rahi hai, chai mil rahi hai, sab mil raha tha. To ye tha bhai, like really loved the independent vibe that came off of traveling. You know, you're all by yourself out there. That have resonated with you. The independent vibe. Bhai. Oof, bhai. The, malab, you're all by yourself out there, yaar. You're all by yourself out there. Tum jitna bhi bada ya chota ho lo, you're all by yourself. All you, tum किसी पे रिलाय नहीं कर सकते उस समय कि यार कोई मेरे लिए आके ये कर दे, कोई लिए आके वो कर दे. तुम्हें खुद उठ के कुछ करना पड़ेगा सो दैट तुम्हारा वो काम हो. और ये चीज बहुत सिखाती है भाई, बहुत ही ज्यादा. Especially having these experiences at a younger age is, I mean, exactly what I was saying. Wait, like when you're, you know, when you're going through all of these stages at such a young stage in your life, you get addicted to it. Kya bhaiya, ghar mein to bhai ये हो रहा है कि भैया जब जा जो चीज़ मांगो वो बट भाई बाहर जाके यू गेटिंग टू डू स्टफ बाय योरसेल्फ दैट टीचेस यू सो मच यार. यू गेटिंग टू स्पेंड टाइम विद योर ओन सेल्फ विदाउट एनीवन अराउंड टू ऐड देयर ओपिनियंस ऑन इट. एंड आई थिंक व्हाट वुड आल्सो ऐड टू दिस यार कि जब तुम बाहर होते हो ना घर से एंड घर पे शहर में यू नो पीपल, पीपल नो यू. जब तुम कहीं ऐसी जगह होते हो जहाँ पे तुम्हें कोई नहीं जानता तो वहाँ पे तुमको भी नहीं पता कि तुम कौन हो. नोबडी नोज हु यू आर एंड यू डोंट नो हु यू आर. And you get to, you know, explore the world by yourself and you get to explore yourself as well. And that is when you figure out your passions, that is when you figure out ki tumko jeevan mein kya chahiye, kya nahi chahiye, kya acha lagta hai, kya tum mountain person ho ya beach pe tumhe zyada pasand hai. Wo tumhe akele travel karne ka pata chalega, family holiday pe jaake nahi pata chalega. Kya baat. Did you have any such travel experience as well? Koi aisa graduating wala? I mean, UK जाने के बाद तो आई लाइक ट्रैवल्ड पूरा, एटलीस्ट यूके तो घूम ही लिया मैंने. बट ओवर हियर एज वेल लाइक आई डिड गो विजिट फ्रेंड्स हु वर लिविंग इन बॉम्बे, पुणे. बट दैट विजिटिंग फ्रेंड्स, स्कूल में जाते रहते थे. आई हैव ट्रैवल्ड इन द सेंस कि मैं जगह मैंने बहुत सारी घूमी है, चेक मार्क करे हुए हैं मैंने. बट माई ट्रैवल एक्सपीरियंस इज मोर लाइक कि मैं जाके एक शहर में बस जाऊँगा, 10-15 दिन रुकूंगा वहाँ पे, एंड आई लिव अ वेरी रिलैक्स चिल लाइफ. उसके बाद मैं अपने घर आ जाऊँगा. आई डोंट हैव एन आइटिनरी वाला प्लान एंड आई डोंट इवन लाइक टू व्लॉग दैट. मैंने कोशिश करी थी ब्लॉग करने की यार. आई डोंट लाइक टू दैट्स समथिंग न्यू यार. दैट्स क्वाइट नाइस. क्या इसके जस्ट टेल मी अ लिटिल अबाउट इट इफ यू कुड, यू नो, थोड़ा कि मतलब कि व्हाई डू यू नॉट वांट टू व्लॉग? बिकॉज़ आई मीन यार व्हाट, व्लॉग ना करने का रीजन यही है कि मैं सामने वाले को ऐसा क्या दिखाऊं जब मैं खुद उसको नहीं देख पाता. माय परसेप्शन, लाइक आई नो अ लॉट ऑफ ब्लॉगर्स विल डिसएग्री विद दिस, कि जब मैं फोन कैमरा ऐसे या फोन ऐसे या कुछ भी GoPro ऐसे पकड़ के खड़ा हुआ हूं, I'm not able to live in the moment. I'm focused more on कि यार कि ब्लॉग पे जब जाएगा, जब ये ऑनलाइन जाएगा, जब ये 10 मिनट का ब्लॉग बनेगा तो उसमें फुल एनर्जी होनी चाहिए. बट आई वुड रादर स्पेंड टाइम इफ आई एम विद अ फ्रेंड कि मैं पहाड़ चढ़ जाऊँ, ऊपर 2-3 किलोमीटर का ट्रैक, ऊपर जाके मैं सामने नजारा देखूँ और चुपचाप नीचे आ जाऊँ. दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट. आई व्लॉग बट आई व्लॉग वेरी मीगर एंड स्मॉल थिंग्स. लाइक मेरा अभी जो मैंने लास्ट व्लॉग जो मैंने शायद पोस्ट किया था, दैट वॉज व्हेन आई वेंट टू बाय समथिंग फॉर माई आईपैड. मैं गया 3 घंटे में लेके मैं आ गया, उसमें से मैंने 10 मिनट का ब्लॉग निकाल लिया, बड़ा एंटरटेनिंग बना. एंड दीज आर थिंग्स दैट आई लाइक टू व्लॉग. बट अगर मैं जा रहा हूँ शाम को, अगर मैं वॉक कर रहा हूँ नदी किनारे, थेम्स के किनारे, देन आई वुड नॉट व्लॉग दैट बिकॉज़ आई वांट टू कीप सर्टेन मोमेंट्स टू माई सेल्फ.
And that is a very anti-blogger right sort of lovely temperament. But yeah, people think that it's too cliche to have that time for yourself, but it's important, yeah. It's very important, right? Especially when you're in the online world, na? Especially when you're in the content creation space, when you're always putting yourself out. अगर तुम अपना खुद का ब्रांड बना रहे हो, for example, if you're a YouTuber and you're putting out videos अपने नाम से, then it's important कि you have some me time, ताकि तुम्हें पता चलता रहे कि तुम्हारा mental space क्या है, तुम्हारे को चाहिए क्या, बहुत important होता है. Very true. And there was a stage at the beginning of the lockdown when I was pushing out a video almost every day. मुझे याद है मार्च या अप्रैल का टाइम था. I put out a new video like 30 दिन होता है अगर महीने में, तो मैंने 26 नई वीडियोस डाली हैं उस महीने. भाई साहब, okay, wow. And the growth over that time was very good. मतलब आ रहे थे महीने के 15-20,000 सब्सक्राइबर्स, व्यूज भी अच्छा आ रहे थे. But then I realized कि नहीं यार, थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा मुझे कम करना पड़ेगा. These kinds of things you only learn when you spend put out time for yourself. True. To introspect. Very true. वो रीजन है कि मैं ट्रैवल करता हूँ तो मैं बस जाके नज़ारे देख आता हूँ. लाइक यहाँ इंडिया आने से पहले लास्ट के एक महीने मैंने बहुत घूमा है वहाँ पे. आई वेंट अप नॉर्थ टू स्कॉटलैंड, आई वेंट साउथ, वेस्ट वगैरह भी घूमना मैंने. वो तो मेरे पे यूरोप का वीज़ा नहीं था और दे नहीं रहते यूरोप का वीज़ा, वो नहीं तो मैं यूरोप भी घूम के आता पर मैं वो भी ब्लॉग नहीं करता. अब बाकी तो टाइम बताएगा. बट नो, एज आई मीन कंसिडरिंग यू हैव योर कॉन्टेंट अराउंड ट्रैवल, अभी हाउ डिड दी पैंडेमिक अफेक्ट यू? आई रिमेंबर आस्किंग तानिया दिस क्वेश्चन एज वेल एंड शी वॉज वेरी वरिड. यार मेरे को पता ही नहीं कि मैं करूँ क्या, और एंड इट हेल्प्ड हर कि उसको थोड़ा घर में कॉन्टेंट बनाने का मन करा. बट टॉक टू मी अबाउट योर पर्सपेक्टिव भाई. सी, all this is a very good question though, okay? Like, and this is something that I realized quite late about my own self. So abhi tak mereko ye lagta tha that I can only make vlogs while I travel. Okay, I was forgetting the very essence of the vlogs that I was putting out. The essence of my vlogs are stories, kahaniyan bata raha hu main apne vlogs ke through. So when this pandemic happened, shuru mein hit hua ki yaar ab kaise banau, ab kya karu, content kya karu, ye wo. But eventually I realized ki yaar, I have all that I need. घर है, एक फनी भाई है, एक माँ है जिसको चित्तर मारने के अलावा और कुछ आता नहीं है, एक मस्त एकदम छोटे एक मतलब मस्त एकदम छोटी सी डॉगी है. तो भाई, दीज वर ऑल द कैरेक्टर्स दैट आई नीडेड टू गिव पीपल द कंटेंट दैट दे नीडेड आउट ऑफ मी. क्योंकि उनको क्या चाहिए, उनको ट्रैवल से ज़्यादा उनको चाहिए कि ये कहानियाँ बताया हमें. और मुझे ये था यार कि यार अगर इन चार, और भाई इस चीज़ से पता क्या सीखा मैं भाई, कि मतलब अगर मैं चार दीवारों के अंदर रह के कंटेंट बना सकता हूँ तो भैया बाहर तो क्या ही मेरा गेम अप हो जाएगा भाई फिर. Exactly. तो यही था भाई, लाइक दिस वाज अ चैलेंज दैट शुड कम. ट्रू भाई, ट्रू. एंड दिस वाज अ चैलेंज दैट भाई शुरू में बहुत डिफिकल्ट था यार. शुरू में इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि भाई आई बोर्डेड 21 फ्लाइट्स इन द फर्स्ट 2 months ऑफ 2020. ठीक है, दैट इज मोर देन द फ्लाइट्स आई बोर्डेड इन द एंटायर 2019. ठीक है, पहले 2 महीने में ही मेरे 2020 की फ्लाइट्स 2019 से ज़्यादा हो गई थी. आई वॉज ट्रैवलिंग एवरी अदर डे. ठीक है, कुछ ना कुछ होता था एंड आई वॉज सो यूज टू क्रिएटिंग द कॉन्टेंट. एक रेगुलर साइकिल सा बन गया था कि ठीक है भैया एयरपोर्ट जा रहा हूँ, इधर से फ्लाइट है, फिर फ्लाइट में ये दिखाना है, सिंपल. ठीक है, अब तो वो रोटी, अब वो भी नहीं लगता था कि आई एम व्लॉगिंग. अब ये होता था कि रोटीन है भाई, कि यहाँ से जा रहा हूँ, निकलने का दिखाना है, नाश्ते का दिखाना है, फिर इधर एयरपोर्ट जाने का दिखाना है, जानू पिकअप करने आ रहा है उसका दिखाना है, मस्त एकदम एयरपोर्ट पहुँच के एयरपोर्ट वाले पहचान गए थे भाई मुझे. एयरपोर्ट वाले का पहचान गए, आगे आज भी मैं कहा भैया आगे आज भी. तो लेजेंड आई फॉलो दिस इन द व्लॉग भाई. तो मैं ये तो भाई तो ये था कि इट वॉज अ ब्लो, इट वॉज अ ह्यूज ब्लो, बट विद टाइम रियलाइज्ड. ठीक है, एंड समथिंग दैट आई रियली फोकस्ड ऑन वॉज ऑडियंस का फीडबैक. ठीक है, मैं पूछता था भाई उनसे कि तुम्हें चाहिए क्या, तुम ये बताओ तुम्हें चाहिए क्या. क्योंकि देखो उनको भी ये बात पता है कि घर से बाहर अभी नहीं निकल सकते. तो व्हाट कैन, तुम लोगों ने मेरा कंटेंट देखा है, ठीक है, तुम लोगों को पता है कि मैं क्या बनाता हूँ क्या नहीं बनाता हूँ. तुम लोग मुझे बताओ अब कि व्हाट कैन आई डू फॉर योर एंटरटेनमेंट सो दैट यू डोंट फील दैट वॉइड कि भैया पारितोष आनंद का कॉन्टेंट नहीं मिल रहा हमें. तो ये था भाई, दिस इज ऑडियंस फीडबैक में मैंने बहुत वो करा भाई कि मतलब ये लोग जो बोलेंगे. ऑडियंस फीडबैक इज एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर क्रिएटर्स ग्रोथ एंड एग्जैक्टली व्हाट आई टॉक्ड अबाउट इन द बिगिनिंग ऑफ दिस एंटायर पॉडकास्ट, कंज्यूमर बिहेवियर. या ठीक है, तो वो थोड़ा फीडबैक लूप जितना शॉर्ट हो और जितना जितना डिटेल्ड हो उतना अच्छा होता है. वेरी ट्रू, वेरी ट्रू, वेरी ट्रू. बट ओके, आई मीन आई एग्री विद दिस फैक्ट यार. आई हैव अनदर फॉलो अप क्वेश्चन ऑन दिस. I saw your abhi stories recently. How do you prevent burnout, yaar? Like you're doing so much.
बर्नआउट, ये बर्नआउट वाला क्वेश्चन तो मतलब मेरे से लोग पूछते रहते हैं कि यार तुम बर्नआउट कैसे प्रिवेंट करते हो, रनिंग सो मेनी चैनल्स, यू डूइंग अ पॉडकास्ट, यू डूइंग दिस एंड दैट, कॉलेज भी है, बट टेल मी फर्स्ट कि हाउ डू यू प्रिवेंट बर्नआउट? आई हैव माय ओन वेज, व्हाट आर योर वेज? क्या पता कुछ सीखने को मिल जाए नया. सी भाई, मेरा एक होता है कि मतलब मेरा कुछ वो मतलब आई हैव नेवर रियली डेल्ट विद अ बर्नआउट इन अ वेरी स्पेसिफिक एंड अ पर्टिकुलर वे. ठीक है, मेरा हमेशा कंटिन्यूस एक प्रोसेस रहा है कि यार ये चीज़ मुझे करनी ही करनी है. इफ़ आई हैव हैड अ वेरी लॉन्ग एंड यू नो वेरी वेरी कि क्या बोलेंगे वेरी बिजी एंड अ हेक्टिक डे, तो उसके बाद मुझे एक ये पर्टिकुलर रूटीन फॉलो करना ही करना है. क्या है? वेरी सिंपल, यू नो, जस्ट यू नो, गो आउट फॉर अ वॉक विद ब्लिज़र्ड. ब्लिज़र्ड इज़ माई यंग डॉगी. तो गो आउट फॉर अ वॉक विद ब्लिज़र्ड, गो आउट फॉर अ राइड, सिट. अरे भाई सीरियसली भाई, गो आउट फॉर अ राइड, डू दिस. एंड ये जानू है मेरे कजन, कतई बकचोद लौंडा भाई, ठीक है, उसके साथ आधा घंटा. अरे भाई उसके साथ आधा घंटा बताओ, मोर देन इनफ व्हाट यू नीड आउट ऑफ योर लाइफ. तो ये होता है भाई. उसके बाद ना यू गेट अ वेरी हाउ डू आई से अ सॉर्ट ऑफ अ रिलीवेशन टू योर पर्सपेक्टिव कि भैया लाइफ में इन चीज़ों के अलावा भी ये है. ठीक है, ये वाला एलिमेंट अभी भी मेरे लाइफ में है. अगर तेरे को लगता है कि तू काम कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, पैसे ही सब कुछ है, नहीं यार, पैसा इज नॉट बाइंग यू दिस. पैसा इज नॉट बाइंग यू योर वॉक्स विद ब्लिज़र्ड. पैसा इज नॉट बाइंग यू द टाइम दैट यू स्पेंडिंग विद जानू. तो ये वाला जो रियलाइजेशन होता है ना, दैट काइंड ऑफ हेल्प्स मी कीप अवे फ्रॉम दीज बर्न आउट्स. बट एज एंड व्हेन आई डू हैव देम, जब भी ये होता है फेस के, हाँ भैया कि नहीं हो पा रहा है, ये हो रहा है, वो रहा है, तो आई जस्ट यू नो आई हो जाए भाई, आई जस्ट स्विच एवरीथिंग ऑफ एंड आई गो फॉर अ ब्रेक. मेरा कि हाँ भैया, What I took from it is ki it's important to know when true. You need to take that break. True, man. Like this abhi happened recently, and people don't know, but I am on a break from YouTube as well. Abhi theek hai, abhi 2 hafte ho gaye, I'm yet to put out a video. So kafi subtle sa ek main break leta hu, where I'm not, you know, totally, you know, putting myself out from the social media, but you know, taking a very subtle break so that I can, you know, get back to myself and ki ha bhaiya, dekh bhai, theek hai, koi baat nahi, nahi ho raha, mat kar, koi baat nahi, koi kahin nahi ja raha hai. ठीक है, पीपल, अगर सीरियस, अरे भाई यार, इवन इफ दे डोंट, भाई देर आर पीपल हु लेजिट स्टार्टेड राइट फ्रॉम द स्क्रैच व्हेन देर 40s एंड 50s. ठीक है, एंड ये बिजनेस एस्पेक्ट भी छोड़ो, इफ यू वांट टू टेक द यूट्यूब एस्पेक्ट ऑफ इट, यू नो द इंटायर स्टोरी ऑफ लोगन पॉल, जो दैट इंटायर कॉन्ट्रोवर्सी दैट ही गॉट हिमसेल्फ इनटू, जो वो पूरी जापान वाली कॉन्ट्रोवर्सी थी भाई, हिज the kind of revival that he's had into the entire social media world, bhai, that is something that I really get inspired from, bhai. Ki agar wo banda us top level ki controversy se wapas aa sakta hai bina 2 mahine, he pushed out 365 vlogs in 365 days aur uske baad 2 mahine tak ek bhi vlog nahi. Theek hai, aur audience ko time nahi lagta hai bhai, audience ko rahe ki audience ko time nahi lagta, audience ko rahe ye nahi bana raha, chodo, koi aur pakad lete hai, mast koi aur bana raha hoga bas. To getting back from that point and relevating your entire audience, or matlab just making them believe ki ha bhai, ha dekho abhi main yahan, fir abhi bhi hu main yahan pe, theek hai, agar wo kar sakta hai bhai to koi bhi kar sakta hai yaar, simple hai. I mean it's very basic and very obvious and very cliche, but log samajhte nahi hai ki you have to be genuine to yourself and true, to your bhai. content, and true. You have to be very genuine to your work. True. Agar tumhe break lena hai to break lo, it only true. gets better. Agar true, true. agar tum burnout hoke kaam kar rahe ho तो फिर रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा. वेरी ट्रू, वेरी ऑब्वियस. यू टॉक्ड अबाउट योर वेज, व्हाट आर योर वेज? आई रियली वांट टू नो. यार माय वेज आर मेटिकुलस प्लानिंग. ओके, दैट इज ऑल देयर इज. जैसे आई प्लान. ओके, लाइक एट द स्टार्ट ऑफ दिस ईयर, मेरे पिछले दिसंबर में हुए थे 25,000 सब्सक्राइबर मेरे मेन चैनल पे. ओके, एट द स्टार्ट ऑफ दिस ईयर आई वाज लाइक यार 25,000 तो हो गए आराम से, बिना मेहनत करे हफ्ते में एक वीडियो डाले, व्हाट मोर कैन आई डू टू चैलेंज माय सेल्फ. तो थॉट ठीक है, 4 चैनल और खोलते हैं. आई स्टार्टेड रनिंग 5 चैनल, एट द मोमेंट आई एम रनिंग 5 चैनल. मतलब एक उसमें से जोक है, द टेक चैनल, दिस इज अ चैनल कॉल्ड टेक विद रस्टी, इट हैज नो वीडियोस, इट विल नेवर हैव एनी वीडियोस, बिकॉज इट इज जस्ट अ जोक कि हर कोई टेक चैनल खोल लेता है, सो दैट इज व्हाट द जोक इज. बट नो, आई स्टिल हैव 4 चैनल एंड आई हैव टू प्लान माय कंटेंट एंड द एग्जीक्यूशन अराउंड इट. And it's at the start of this year that I started the podcast as well. उससे पहले podcast भी नहीं कर रहा था. तो it's all about planning these. For example, if I have to put out content on my main channel, I have to plan that content 1 हफ्ते पहले. क्या बात. Right now I am working on like 8 videos simultaneously for the main channel. Hi sahab. Go out sometime in October. October के first week में आएंगी वो. तो for example अभी जब podcast है, I am recording new episodes after like 3 months. तो सीन ऐसा है कि मैंने जुलाई में
नहीं जून में जुलाई अगस्त सितंबर के पॉडकास्ट रिकॉर्ड कर लिए थे एडिटेड शेड्यूल रेडी टू गो लाइव फॉर द नेक्स्ट 3 months. वाओ डूड. क्यों? क्योंकि मुझे पता था कि अगस्त में मेरे को डिसर्टेशन लिखना है, मेरे को शायद इंडिया वापस आना पड़े, पैंडेमिक का पता नहीं क्या सीन होगा, तो आई प्लान दैट वेल इन एडवांस. और गेमिंग के लिए तो इट्स ऑल अबाउट मेटिकुलस प्लानिंग, बिकॉज व्हेन यू कैन प्लान एंड यू कैन बी डिसिप्लिन ऑन दैट प्लान, तो तुम अपने आप को उतना टाइम दे दोगे कि यू कैन रिकवर उसके अराउंड. दैट इज द वे. एंड ये थोड़ा मेटिकुलस प्लानिंग वाला थिंग आई टेक फ्रॉम माई फादर. And wow. I've told a lot of people this, यार planning करते हो तो तुम्हारा काम आसान हो जाता है, but planning it's easier said than done. मेरे को भी अपने जीवन के 24 साल लग गए हैं इस स्टेज पे पहुंचने में कि मैं प्लान पे खड़ा रहूं, कसम से भाई रहूं. क्योंकि ऐसा होता था, क्योंकि स्कूल टाइम पे प्लानिंग नहीं हो पाती थी, स्कूल टाइम पे पढ़ाई वढ़ाई नहीं होती थी, फिर सुबह स्कूल जाओ, फिर शाम में ट्यूशन जाओ, फिर आवारागिरी करो, जब तक घर आओगे तुम क्या प्लान करोगे. तो इट टेक्स टाइम, बट व्हेन यू बिगिन ऑन दिस जर्नी ऑफ प्लानिंग एंड एग्जीक्यूटिंग दैट प्लान, तो थोड़ा डिसिप्लिन आने लगता है. Lovely, I think that is my way of preventing a burnout. Because मुझे याद है when I was working in my startup वाला job, I used to carry work home. Okay. ऑफिस में 5 बजे निकल गए और उसके बाद शाम को घर आके भी काम कर रहा, क्योंकि बड़ा मजा आ रहा था काम करने में. वीडियोज बना रहा था मैं मार्केटिंग कर रहा था, मैं ऐड चला रहा था, मैं महीने के 10-10 लाख के ऐड चला रहा हूँ, मेरे को बड़ा मजा आ रहा है कि अरे रिटर्न भी आ रहा है, लीड्स भी आ रही हैं. एंड इट वॉज नॉट अनटिल लाइक 6 to 8 months लेटर दैट आई रियलाइज कि भाई शरीर की हालत खराब हो गई है, दिमाग की हालत खराब हो गई है, दिमाग चलना बंद हो गया है. एंड दैट इज व्हेन आई एक्चुअली वेंट ऑन दिस ट्रैक कि यार ऑफिस का काम ऑफिस में, घर आके अपना कुछ और काम करो, बट यू हैव टू लिमिट वर्क. तो वैसा है, दैट्स माय वे ऑफ प्रिवेंटिंग बर्नआउट. अब जब तक ये चल रहा है तब तक वो चलेगा. जब प्लानिंग खत्म हो जाएगी तो उसके बाद कुछ नया ट्राई करेंगे, बिकॉज़ यू ऑलवेज हैव टू यू नो अडैप्ट. क्या इंप्रोवाइज अडैप्ट ओवरकम मीम है ना, यस इट्स अ मीम, इट्स अ मीम. ओके नो, टॉक टू मी अबाउट दिस. व्हाट काइंड ऑफ अ रिलेशनशिप डू यू शेयर विद योर ब्रदर व्हेन इट कम्स टू क्रिएटिंग कंटेंट, बिकॉज़ बोथ ऑफ यू आई मीन यू पुट आउट सच गुड स्टफ एंड यू हैव अ पॉडकास्ट. आई वांट टू लर्न मोर अबाउट दिस रिलेशनशिप. हाउ डज द यू This is it symbiotic? Do you like bounce off ideas of each other? Do you help each other in your content? Ideation process कैसे होता है? वो सब talk to me about that. नहीं, नहीं होता हमारा like we barely sit with नहीं हमारा होता ही हमारा होता ही नहीं है, हम बस लड़ते रहते हैं. कसम से भाई, in all its real senses हम लोग लड़ते हैं और हमारे उसी से video के ideas आते हैं कि आप ये ऐसे लड़ रही है, वैसे लड़ रही है, हो रहा है. But quite honestly, we barely sit with each other and talk about videos and ideas, भाई. Like we barely sit with each other and we talk about कि तेरे को अपनी अगली वीडियो में ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, ये करना चाहिए. मैं मैक्स टू मैक्स ये होता है कि वो मेरे को शूट में हेल्प कर देता है या मैं उसको शूट में हेल्प कर देता हूँ. बट टॉकिंग अबाउट यू नो हेल्पिंग इच अदर विद आइडियाज एंड कंसेप्ट, हट साले अब आ रही है लाइट पट्टी. हाँ इतना पसीने में पागल हो गया बैठे बैठे. बट यू नो टॉकिंग अबाउट दैट एंटायर कंसेप्ट ऑफ यू नो मी हेल्पिंग हिम विद वीडियोज एंड आइडियाज, नहीं वो नहीं होता. एंड दैट इज समथिंग दैट आई एम रियली वेरी प्राउड ऑफ, क्योंकि मेरे को इतना कंसेप्ट ढूंढने नहीं पड़ते. ठीक है, व्हाट एम आई डूइंग, आई एम वीविंग आउट स्टोरीज. ठीक है, आई एम टेलिंग स्टोरीज दैट हैव हैपेंड इन माय लाइफ. थोड़ा बहुत इधर उधर मस्का मुस्का लगा के मेरी मस्त एकदम कहानी, मेरा पूरा व्लॉग बन जाता है. उसको ही लेजिट हैज टू वर्क ऑन द एंटायर स्क्रिप्ट. ठीक है, ही लेजिट हैज टू वर्क ऑन द एंटायर कंसेप्ट. वही पूरा उसको द काइंड ऑफ एडिटिंग दैट ही डज, डूड आई कैन नेवर सिट इन वन सिटिंग एंड डू इट. उसका गलत आई एग्री डूड. एंड नॉट जस्ट राघव, देयर आर बंच ऑफ दीस न्यू यूट्यूबर्स दैट आर कमिंग अप एंड द काइंड ऑफ एफर्ट दैट दे पुट इन एडिटिंग इन देयर एडिटिंग फॉर रियल डर जाता है, इतनी मेहनत नहीं कर मैंने इतनी नहीं कर रियल भाई फॉर रियल. तो भी यही है लाइक हम दोनों का क्रिएटिव प्रोसेस इज क्वाइट डिफरेंट, बहुत ज्यादा डिफरेंट भाई. हम दोनों का सब अलग है यार. ठीक है, उसका हम लोगों का स्लीप साइकिल अलग है, ईटिंग साइकिल अलग है, फ्रेंड साइकिल अलग है, सब कुछ साइकिल अलग है भाई हमारा. कसम से ये तो भगवान का है कि भाई बायोलॉजिकली विल ब्रदर्स, बट अगर गलती से ना होते ना भाई, हाँ गलती से ना होते भाई अभी तक हो जाता भाई कुछ ना कुछ इधर उधर, क्योंकि जिस हिसाब की हमारी लड़ाई होती है. इट्स आल्सो बिकॉज आई हैव अ यंगर सिस्टर. ओके, सो आई एम एब्सोल्युटली सर्टेन कि द रिलेशनशिप बिटवीन टू ब्रदर्स इज वेरी डिफरेंट देन अ ब्रदर एंड अ सिस्टर. रियल में वो डायनामिक अपनी लाइफ में कभी एक्सपीरियंस नहीं कर पाऊंगा. दैट्स व्हाई इट्स वेरी इंटरेस्टिंग फॉर मी. At least you guys help each other. Like, okay, another aspect to this is that because of the pandemic, at least you guys have got to spend. Oh yes. I mean, you've literally been forced to spend a lot of time together. भाई अब मैं इसमें एक चीज बताता हूँ. मैं एक चीज बताता हूँ. देखो भाई, as males, ठीक है, as a very toxic male mentality that I have, it's very hard for us to express what we feel.
Agreed. Okay, it's very it's bhai. I'm sure a lot of guys with this. It's impossible for me to go up to my brother and tell him ki bhai sun, I love you and I'm proud of you, which I actually do. I actually do. I feel proud of him and I really love him to the bottom of my heart. But I cannot go up to him and tell him. I can't. और ये भाई पता है दिस वॉज सच अ ह्यूज एंड सच अ रिलेवेटिंग मोमेंट इन माई लाइफ बिकॉज आई रियली गॉट सो क्लोज टू माई फैमिली आई गॉट सो क्लोज टू अ फ्यू फ्रेंड्स ऑफ माइन इज वेल कि मुझे पता चला कि भाई अगर तू अपना दिल की बात कर लेगा तो कुछ चला नहीं जाएगा इट विल ओनली मेक यू फील बेटर अबाउट योर ओन सेल्फ सो दैट वॉज वट हैपन विद मी एंड माई ब्रदर ठीक है पहली बार जिंदगी में वी यूज टू टॉक अबाउट समथिंग अदर देन वर्क और यू नो समथिंग वी यूज टू टॉक अबाउट लाइफ You know, he used to come up to me about his relationship problems. I used to go to him and tell him, "Bhai, dekh ye ladki bhi kaat rahi hai, bhai mera." So when, they used to be, we were talking, like in this pandemic. So it really made a difference, dude. I've come back to family like after a year, and for a year to London mein. Bye. For the last 6 years, I have been out in Delhi working, काम कर रहा हूँ कभी वीकेंड पे घर आ गया तो बात और है पर तुम वीकेंड पे घर आते हो तो तुमको दोस्तों को भी मिलना होता है तुम घर भी बैठना होता है you don't get to spend that much time और अभी पिछले एक महीना हो गया मेरे को वापस आते हुए like today I complete 1 month back in India and this 1 month has been so nice मुझे याद ही नहीं था कि मैं घर वालों के साथ कब ऐसे बैठा था and even though we used to speak every day रोज दोपहर को हमारा 2:30 to 3:30 तक FaceTime होता था वो एक घंटा सेट था but still the kind of You know, you get to relive your... You're making up for lost time with family, which you might have, or anyone might have. Seriously, bhai. So, I mean, in the midst of all the bad stuff that the pandemic has brought, I think getting people closer back to their family has been one of the... For real, bro. No kidding. Kaafi pyara. But okay, what are your travel plans abhi? Like, I mean, things are opening up. Haan, bhai. So, like, my travel has resumed. You know, even though I'm taking all the precautions, but my travel has finally resumed. Mera jitna bhi kaam wagera tha, you know, it's starting to, you know, get back on track. Ho raha hai bhai, like, even though the virus is still out there, but, you know, work is work. So really, you know, we really need to make sure that I'm taking all the precautions, but going out there and doing what I have to do. So ho raha hai, like... Tell me about your businesses. Like, I'm very interested in the business aspect. Lovely. So, one is Dream of the Defense. So, okay, how do I tell it to you? You know about the SSB? SSB ke baare mein pata hai? Yeah. Haan, theek hai. So, I've been recommended by the SSB thrice with All India ranks of 688 and 240. Theek hai. So, that's a national record that I hold. And I was like, if I have all of this, you know, if I really have all of these values that I can put out, why not make sure that other people avail it as well? कि हाँ भैया इतनी अगर रिसर्च करिए इतना स्टडी करा है इतना बैठ के मतलब इस चीज़ को पूरा डी कोड करा है कि हाँ भैया हाउ वही इतना डी कोड करा है एस एस बी को कि हाँ भैया कि क्या है हाउ एग्जैक्टली आर यू सपोज टू पुट योर सेल्फ आउट देर हाउ एग्जैक्टली आर यू सपोज टू टॉक इन एन एस एस बी हाउ एग्जैक्टली आर यू सपोज टू यू नो मेक श्योर दैट यू आर पुटिंग आउट द राइट क्वालिटी सो दैट यू आर एक्सप्रेस्ड इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर तो एक पूरा वो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट पूरा एस एस बी का डी कोड करके आई वाज लाइक कि व्हाई नॉट मेक श्योर दैट अदर पीपल हु रियली पैशनेट अबाउट जॉइनिंग द इंडियन डिफेंस व्हाई नॉट दे यू नो एंड इसका भी काफ़ी काफ़ी प्यारा सा एक वो था भाई मतलब एक बहुत ही प्यारा कंसेप्ट था इसके पीछे आजकल कोचिंग इंस्टीट्यूट्स दे चार्ज मोर देन 50,000-60,000 रुपीज़ फॉर अ कोचिंग लाइक दिस ठीक है 7 दिन की कोचिंग का दे चार्ज 50,000 रुपीज़ एंड यू नो पीपल इन द रिमोट प्लेसेज जो लोग इधर गाँव वगैरह में होते हैं द वंस हु डोंट हैव द फैसिलिटी टू ट्रैवल ऑल द वे एंड अफोर्ड सच अ ह्यूज यू नो सच अ ह्यूज अमाउंट मेरा था कि यार वही मेरा था कि यार ये वाला कोर्स मैं उतना ही वैल्यू उनको घर बैठे बैठे दूंगा तो ये था लाइक दिस वाज व्हाट आई एम्ड विद दिस कोर्स एंड आई सैट डाउन फॉर 7 months यू नो क्रिएटेड एन एंटायर कोर्स क्रिएटेड एन एंटायर बिजनेस मॉडल आउट ऑफ इट कि हाउ यू नो बी इट वीडियोज बी इट ऑडियो बुक्स बी इट एन एंटायर ऑटोमेटेड फीडबैक सिस्टम बी इट ऑल ऑफ दिस डाउट कॉल जैसे ये जितने जैसे जूम कॉल में चल रहा है वी डू ऑल ऑनलाइन इंटरव्यूज वी डू ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन कॉल्स जितना भी होता है एक पूरे उसको
एक ऑफलाइन SSB को एक पूरा ऑनलाइन वर्चुअल रूम एक्सपीरियंस देके आई पुट आउट दिस कोर्स एंड दैट इज समथिंग दैट आई एम सेलिंग दैट इज ड्रीम ऑफ द डिफेंस दैट इज नंबर वन एंड नंबर इट्स एन ऑनगोइंग प्रोसेस और इट्स अ कंप्लीट थिंग और आर यू बिल्डिंग मोर कोर्सेस आई सी इट्स कंप्लीट द इवेंचुअल गोल वुड बी टू यू नो मेक एन होल इकोसिस्टम ऑफ थिंग्स एब्सोल्युटली सी लाइक द इवेंचुअल गोल इज टू मेक अ कम्युनिटी आउट ऑफ इट which is not just aiming at the SSB as one singular objective, but you know, aiming at a very larger perspective of it. मेरे को सिर्फ SSB के लिए train नहीं करना है लोगों को. I want to train them in getting a, you know, in getting a more positive outlook towards life. Because that is what the course is doing as well. You know, I'm not just training people कि हाँ भैया तू ऐसा करेगा तो तू recommend होगा. नहीं, तू ऐसा करेगा तो तू सोचना अच्छा करेगा. और अगर तू सोचेगा अच्छा तो तू SSB में recommend होएगा. So I'm giving them a very larger perspective which can attack and get them through a very smaller aim and objective that they have. So this is the aim that I have with Dream of the Defense. And yes, yeah, it's, you know, the even though... One? The other one is VSmile Media. So VSmile Media is a digital content creation and a distribution platform. So basically, you know, for say, like if a brand comes up to me, travel basically, you know, this is one sector that I've always loved. So ये अपना adapt कर लिया मैंने कि भैया travel और hospitality sector ये मेरा forte है. So for say a travel brand comes up, travel company comes up to me, says that I want your services. What I'll be doing them for is not only creating the content that goes on their social media, but distributing them in a way which gets them more business out of the social media. Simple, एकदम simplistic way में just you know putting it. तो ये है काम मेरा. That's the two companies but that okay, I'm running. Okay, so the like defense wala, I'm not familiar with the you know concept of how you get into defense. So I'll not be able to ask the right questions if any of the audience member has in mind. But I'm very familiar with the media world. I'm sure. How many clients at a time do you handle? 4 for this. Because बहुत ज़्यादा वो होता है. Important होता है कि you find the right balance between the work that you're doing and the number of people that you're handling. Very true. Talk to me about that, finding that balance. भाई I not the number of clients or who you're working for, but how does that balance work for you? I see. देखो भाई I've always based it on the number of members I have in my team. ठीक है कि मेरे team में कितना capability है कि वो इतना काम कर सके जितना वो इतने क्लाइंट्स को प्रोवाइड कर सके. ठीक है, मेरा हमेशा काम का लेवल ऊपर होगा, क्लाइंट को जो एक्सपेक्टेशन होगी वो नीचे रहेगी. तो ये लाइक एज आई सेड इन द बिगिनिंग ऑफ दिस पॉडकास्ट एज वेल, वही आई शुड हैव द कैपेबिलिटी टू अंडर प्रॉमिस एंड ओवर डिलीवर. तो ये हमेशा एक गैप में रखता हूँ. तो दैट इज समथिंग दैट आई हैव ऑलवेज फोकस्ड इन. बट एक ये रहता है कि यार इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड द राइट मेंबर्स फॉर द राइट टीम. तो हाउ डू यू फाइंड दिस टीम, हाउ डू वी गेट दीस पीपल? मेरा सबसे नंबर वन ये रहता है भाई कि एजुकेशन पोर्टफोलियो तो मेरा आउट है. ठीक है, आई डोंट केयर इफ यू नॉट, इवन इफ यू आर अ नाइन्थ क्लास ड्रॉप आउट बट यू हैव द स्किल्स टू प्रोवाइड टू व्हाट आई एम सर्चिंग फॉर, यू आर इन ब्रो. ठीक है, एंड आई विल गिव यू व्हाटएवर द फक यू वांट मी टू गिव यू, बी इट मॉनेटरी, बी इट यू नो, बी इट द इंटायर सोशल मीडिया एक्सपोजर, तेरे को वो मिलेगा. बट अगर तू उतना काम करने के लिए रेडी है, सो आई डोंट केयर अबाउट यू नो इफ यू समवन, यू नो आई हैड पीपल इन माई टीम. भाई आई हैव हैड पीपल, देयर वाज दिस गाय, एक नाइन्थ क्लास का बच्चा, ही वाज लीडिंग अ टीम हु हैड एन MBA ग्रेजुएट. ठीक है, तो आई वाज लाइक भाई कि दिस वाज समथिंग दैट मेड मी रियलाइज एंड दिस वाज समथिंग दैट माय पेरेंट्स रियलाइज एज वेल कि मम्मा डिग्री कुछ नहीं करती है, ये नाइन्थ क्लास का बच्चा MBA ग्रेजुएट को बता रहे कि क्या करना है. लाइक ओके भाई, तो ये है भाई कि फाइंडिंग द राइट टीम, इट्स क्वाइट डिफिकल्ट भाई. फाइंडिंग द राइट पीपल फॉर योर टीम, फाइंडिंग द पीपल हु वुड फिट दैट पर्टिकुलर रोल इज वेरी डिफिकल्ट. बट यू नो एक जो ये ओपन सा एटमोसफेयर आ रहा है वेर आई एम एबल टू टॉक टू पीपल इन अ वे दैट आई नो वट आई एम एक्सपेक्टिंग, वो चीज़ मेरे को काफ़ी हेल्प कर देता है यार. ठीक है, अभी मैं वो क्लीशे वाले इंटरव्यूज नहीं होते ना कि भैया हाँ भैया व्हाई डू यू वांट टू वर्क विद दिस कंपनी, सेल मी दिस वीडियो, सी योरसेल्फ इन 5 years. भाई बेंच, मुझे पता नहीं भाई ये पैंडेमिक, भाई किसी को पता था ये पैंडेमिक होने वाला है? किसी को पता था ये पैंडेमिक होने वाला? साला सबके 2020 के प्लान सबके यहाँ थे. ठीक है कि आई विल रूल 2020, आई विल डू दिस, आई विल डू दैट. अरे मेरा प्लान था यार, मेरे ट्रैवल के सपने बना रखे थे मैंने कि मेरा जून में नहीं, कि मैं मई में डिसर्टेशन खत्म कर दूंगा, सबमिट सितंबर तक करेंगे, जून जुलाई अगस्त में सिर्फ घूमूंगा. एंड लुक वेयर वी आर. तो सीरियसली भाई, तो व्हिच इज व्हाई आई फाइंड दीस क्लिशे क्वेश्चन. हां तो वही भाई कि वीडियो सेल्स फॉर 5 इयर्स, सेल मी दिस पेन. मैं कहा हां भाई ठीक है, तू डोंट सेल मी योर पेन, सेल मी योरसेल्फ एंड सेल मी योरसेल्फ, not in any other ways that people might be thinking of, but sell me yourself and your services that you're providing. What,
how can you add value to me and my company and the clients that I'm catering to? Bas. Ek singular yehi question hota hai. In fact, this has brought everything to a full circle, which is you need experience to be able to have that confidence. फोटोग्राफी के लिए तुमको डिग्री नहीं चाहिए. डिग्री तुम ले लोगे, तुम कोर्स कर लोगे साल का, छः महीने का, तुम कुछ आ जाएगा. वेरी ट्रू. बट इट विल नेवर बी एबल टू कम्पीट विद अ नेचुरली एक फोटोग्राफर दैट हैज अ नेचुरल आई एंड हु हैज एन एक्सपीरियंस ऑफ 2 years, 3 years. उसको पता है कि लेंस कैसे काम करता है, उसने खुद सीखा है वो. टोटली. डिग्री विल नॉट बी एबल टू कम्पीट विद अ पर्सन लाइक दैट. एंड इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, व्हेन हाउ डिड यू लर्न एडिटिंग? यूट्यूब भाई पूरा. I learned all my editing on my own. तो अगेन अग्री विद द फैक्ट कि यू हैव टू बी एबल टू हैव एक्सपीरियंस. भाई आई विल टेल यू अ विल पावर सीरियसली. एंड ये वही विल पावर कमिंग टू दिस वन पर्टिकुलर पॉइंट दैट यू मेंशन, एडिंग ऑन टू इट थोड़ा. मेरा हमेशा ये रहता था कि भाई आई वाज अ वेरी बेसिक एडिटर एट फर्स्ट. इफ यू गो एंड वॉच माय फर्स्ट वीडियो यू विल बी लाइक कि मैं इस बंदे को अनसब्सक्राइब कर रहा हूँ. ठीक है, ऐसे इतनी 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 गंदी टट्टी एडिटिंग थी मेरी. बट मेरे को ये था कि भाई विद एवरी वीडियो आई वॉन्टेड टू हैव समथिंग न्यू एडेड ऑन टू माय एडिटिंग स्टाइल. और ये आज तक है भाई, आज तक है. व्हेनेवर आई सिट टू एडिट माय वीडियोस, आज भी इवन इफ आई हैव अ डेडलाइन कि मुझे 6 घंटे बाद व्लॉग एडिट करके पूरा पोस्ट करना है, मेरे को नहीं कि भाई कुछ तो नया डालना है, कुछ तो नया डालना है, कुछ भी. दैट इज अ श्योर शॉट वे टू ग्रो. ट्रू. मतलब ये तो गारंटी है ना कि अगर तुम पिछले से अच्छा काम कर रहे हो तो आगे बढ़ ही रहे हो. ट्रू ट्रू ट्रू. और इजीएस्ट सेड देन डन. लोग लोग मेहनत लगती है इसको करने में भाई. एंड पीपल बिलीव दैट द ओनली ग्रोथ दैट यू आर हैविंग इज थ्रू नंबर्स. नंबर्स कैन नेवर डिफाइन योर ग्रोथ भाई. ये इधर इधर स्किल सेट भी तो ग्रो हो रहा है भाई. बहुत ज्यादा जरूरी है. नंबर्स कैन कम एनी टाइम. नंबर्स कभी भी आ सकते हैं. ट्रू ट्रू ट्रू. यू कैन टेक, आई मीन देयर आर सो मेनी एग्जांपल्स यार. YouTube में ले रहे हो तुम, बहुत सारे एग्जांपल्स हैं. वो लोग जो 6-6, 7-7, 10-10 साल तक ग्राइंड करते रहे, उसके बाद सडनली उनका एक ब्लू आउट ईयर आया, उसके बाद वो चल रहा है काम. कसम से भाई, कसम से. यू हैव टू बी परसिस्टेंट. ट्रू. आई थिंक आई से दिस इन एवरी पॉडकास्ट, बस परसिस्टेंट रहो. कसम से भाई, कभी तो कुछ ना कुछ अच्छा हो ही जाएगा. कसम से भाई, अपना ग्रो करते रहो. कसम से. ओके, तो 1 घंटा हो गया. गिव मी सम कंक्लूडिंग थॉट्स. I mean we have basically come full circle jahan se we conversation start kiya tha, for real. Yeah. We have rounded up, which is very nice coincidence. But before we end this, any thoughts, tell me about what your plans are for the next 5 years. My plans for the next few months. Survive. Ek saal kab ko ja raha hai. Survive. Survive. That is the basic and primary aim I have. Travel karte karte survive karna to bahut hi mera dar jata hai yaar. Every evening I go with my friend to the gym. And my parents are like very scared when I come back. Haath sanitize kar, jute bahar utar, mask pehen ke aa, pehle andar ja ke naha, fir bahar aiyo. And bhai, more than surviving out there, survive in here. क्योंकि जो ट्रीटमेंट मेरे को मिलता है जब मेरी माँ, जब मैं आता हूँ ना ट्रैवल करके, जो मेरी माँ मेरे को ट्रीटमेंट देती है, अरे हाय भाई, आई वुड मच रादर. भाई क्या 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 पीने को मिलता है, क्या क्या भाई, खाना तो भूल ही जाओ तुम 2-3 दिन के लिए. वो भाई कसम से जो क्वारंटीन होते हैं ना लोग, उनसे बदतर ट्रीटमेंट यहाँ पे मिलता है मुझे. कि नहीं, तू वायरस लेके आया, तू वायरस लेके आया, तू हम सबको बीमार करेगा, तू हम सबको बीमार करेगा भाई. बट इट्स गुड भाई, लाइक रियली रियली वॉन्ट टू यू नो मेक श्योर दैट यू नो जी. अभी इफ आई एम ट्रैवलिंग एज वेल, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव ये है कि आई एम पुटिंग द राइट वे ऑफ ट्रैवलिंग आउट देयर. अभी जैसे लाइक इवन इफ आई एम ट्रैवलिंग फॉर वर्क, अगर इवन इफ आई एम ट्रैवलिंग फॉर वर्क, आई नीड टू मेक श्योर कि हाँ भैया लोग देखे कि हाँ भैया अगर ट्रैवल करना है तो ऐसे करना है, ये प्रिकॉशंस लेने हैं, इधर ये करना है, इधर वो करना है, यहाँ ज़्यादा बाहर नहीं घूमना है. अगर ट्रैवल कर रहे हो एयरपोर्ट से होटल, होटल से एयरपोर्ट, मस्त, उससे ज़्यादा बाहर बोर कहीं नहीं जाना. तो ये यार, एंड रियली होप कि थिंग्स गेट बेटर, which they should be. Baki ghar mein to kya hai bhai. No, but plans for your content, plans for your businesses bhai. 21 yaar,
बहुत टाइम है कसम से भाई, कसम से उफ भाई, ये अभी तो भाई इंजीनियरिंग भी चल रही है मेरी, ठीक है अभी somehow. You're also studying. अरे भाई ये how did we not touch this topic in the entire podcast? भाई पढ़ाई का टॉपिक है भाई, I mean I assumed कि पढ़ चुका हूं भाई, मेरा भी ठीक है, नहीं टर्न कर कुछ जल्दी, मेरा फाइनल ईयर चल रहा है भाई, फाइनल ईयर में पहुंच गया मैं somehow, ठीक है somehow चल पहुंच गया मैं, और भाई भगवान की ये भाई पैंडेमिक केम एज अ वेरी ब्लेसिंग इन डिसगाइज, मेरी 11 बैकलॉग्स थी, ठीक है 11 ब्लैक, ओ भाई ऑनलाइन एग्जाम सब में 99 out of 100 भाई ऐसे, और उसका भी ऐसा हो रहा था कि मेरे को लास्ट में क्वेश्चन छोड़ना पड़ रहा था, जिससे टीचर्स को ये ना लगे कि भैया ये लौंडा परफेक्ट है, ठीक है जस्ट टू अवॉइड दैट सेंस ऑफ परफेक्शन, मैंने कहा कि जाओ कोई बात नहीं बिल्कुल ही वरना तो बट यही भाई कि अभी इंजीनियरिंग बची है भाई, स्टिल हैव एन एंटायर ईयर टू गो, तो ये जैसी खत्म होगी आई हैव अ लॉट मोर फ्रीडम, यू नो आई प्लान टू मूव आउट फाइनली, and you know ki hoga na fir ki I won't have to come back to Dehradun. In Dehradun you plan to shift cities? I plan to shift cities dude, I really want to move out to either Delhi or Bombay, kyunki bhai really love the pace of the city that's there, kyunki ye bhai ye hota hai mere ko na I don't know, I speak for myself when I say this, but the pace of a city really affects how my productivity works, theek hai bhai, Dehradun ka pace bahut slow hai, I agree to it so much, main Meerut mein aata hu, main 9 baje bhi uth jaunga na agar मेरे घर वाले मेरे को बिठा के रख लेंगे कि तू 11:30 तक क्या ही करेगा, ऊपर जाके काम ही तो करना है, कंप्यूटर के सामने तो बैठना है, एंड व्हेन आई वाज इन लंदन आई यूज्ड टू वेक अप एट 6 इन द मॉर्निंग, गो टू द जिम, कम बैक, वर्क, फिर कॉलेज भी जाओ, एंड सेम इन दिल्ली यार, बट आई एग्री टू दिस की द पेस ऑफ सीरियसली, तो वो यार लुक एट वही वही भाई, स्पेशली होम टाउन का पर्सपेक्टिव तो बिल्कुल अलग होता है यार, जब तुम अपने होम टाउन में हो तुमको पता है तुम्हें चेंज ही करना है और क्या ही करोगे, ठीक है भाई, रियली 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 वांट टू मूव आउट भाई, रियली वांट टू मूव आउट ऑफ देहरादून एंड हैव अ डिफरेंट एटमॉस्फेयर, और ये हमेशा से इंडिपेंडेंट लाइफ का तो वो हमेशा से रही है, तो वो चीज़ रखना है, एंड देन यू नो हैव अ बेस फॉर द इंटायर वर्क सेटअप दैट आई हैव एज वेल, क्योंकि मेरा जितना भी टीम है मैक्सिमम द मेजॉरिटी ऑफ माय टीम इज करंटली बेस्ड इन दिल्ली इटसेल्फ, तो आई विल बी एबल टू हैव अ छोटा सा क्यूट सा ऑफिस सेटअप इन दिल्ली व्हेन आई मूव आउट. And that's it for this conversation, guys. Thank you so much for watching it till the end. As always, if you liked it, make sure you like it. अगर तुम Spotify या Apple Music या कहीं और किसी platform पर सुन रहे हो तो make sure you give us a follow, subscribe, because it really motivates me to keep making more of this stuff. Of course, there are previous episodes. अगर तुम नए हो यहाँ पे, if you are an old viewer, then you remember कि अगले हफ्ते Friday को एक और नया episode आएगा and you have to watch that and come back for it. बाकी thank you again for watching this one. I hope you learned a lot from it. मेरे को भी बड़ा मजा आया था. I'm sure Paritosh also enjoyed it. And I'll see you next week with a new episode. In the story of the podcast, tab tak ke liye goodbye.